Morning students, in my previous video we have introduced what is satellite, what is the principle of launching satellite and the relative concepts. Now we will discuss today what are geostationary satellites. Geostationary satellites, another name for it is geosynchronous satellite. Now why these are said to be geostationary? So geo refer to the word earth and stationary means rest. यानी ऐसे सैटेलाइट जो अर्थ के विद रिस्पेक्ट में रिलेटिव जब हम दोनों का मोशन देखें दैट अपीयर टू बी स्टेशनरी. सो सैटेलाइट्स विच अपीयर टू बी स्टेशनरी विद रिस्पेक्ट टू अर्थ दैट आर टेकन एज जियो स्टेशनरी सैटेलाइट. सो अ सैटेलाइट विच अपीयर टू बी एट अ फिक्स्ड पोजिशन. एग्जैक्ट पॉइंट क्या है? फिक्स पोजिशन, जिसकी वजह से हम रेस्ट की बात करते हैं. विच इज अपीयरिंग टू बी एट अ फिक्स पोजिशन एट अ डेफिनेट हाइट. टू एन ऑब्जर्वर ऑन द अर्थ. सो दिस इज कॉल्ड जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स. Another name, geosynchronous satellite has been used. Obviously, we are talking about Earth. यानी Earth के विद रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं. So, लेकिन इसके लिए हम synchronous word किस लिए यूज़ करते हैं? As the angular speed of the satellite is synchronized with the angular speed of Earth. So, there can be the question why geostationary satellites are called geosynchronous. You can say as angular speed of satellite is synchronized. Yani same hai dono ki. Synchronized with angular speed of Earth about its axis. So that's why these are known as, these are termed as geosynchronous satellite. और सैटेलाइट जो मूव करता है तो ऑर्बिट ऑफ जियो स्टेशनरी सैटेलाइट इज जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट. तो देखिए बेसिकली हम कह रहे हैं कि स्पीड ऑफ दिस सैटेलाइट रिलेटिव टू अर्थ इज जीरो. इट मींस अब अगर एक सैटेलाइट किसी फिक्स पोजीशन पे है, मान लो ये ऑर्बिट ऑफ अर्थ है, ये अर्थ है और उसके अराउंड ये सैटेलाइट यहाँ किसी फिक्स पोजीशन पे है, यानी ऑब्जर्वर को, क्योंकि अगर अर्थ मूव करती है तो उसके अराउंडिंग उसके साथ साथ ऑब्जर्वर को ये फिक्स पॉइंट पे नजर आता है. तो फिक्स पॉइंट पे है तो यानी ये सैटेलाइट भी रेस्ट पर हुआ इसके विद रिस्पेक्ट में. सो दैट्स व्हाई इट अपीयर्स टू बी स्टेशनरी विद रिस्पेक्ट टू एनी पॉइंट ऑन द अर्थ. एंड टाइम पीरियड फॉर जियो स्टेशनरी सैटेलाइट इज 24 आवर्स. तो अगर हमें हाइट निकालनी हो तो हाइट का एक्सप्रेशन हमने किया था दैट इज टी स्क्वेयर आर स्क्वेयर जी अपॉन 4π² रेज़ टू द पावर 1/3 माइनस आर. तो अब टाइम पीरियड हमें मालूम है, आर रेडियस ऑफ अर्थ, जी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, तो इसकी वैल्यू सब्सटीट्यूट करते हैं तो ये अप्रॉक्सीमेट वैल्यू आती है इसकी 36,000 किलोमीटर. So the height of geostationary satellite is 36,000 kilometers. These geostationary satellites are used for communication purpose. So these are termed as communication satellites. Now, what are the essential conditions for geostationary satellite? देखिए कुछ नया नहीं है जो अभी तक हमने geostationary satellites के बारे में discuss किया, उन्हीं को हम point form में लेंगे. A geostationary satellite, it should be at a height of 36,000 kilometers above the Earth surface. Second, its period of revolution, यानी हमने जो time period की बात की थी, its period of revolution around Earth should be same as that of Earth about its axis. तो ये period of revolution कितना है? 24 hours. So its period of revolution around Earth should be same as that of Earth about its axis. यानी Earth जितने time period में अपने axis पे move करती है उतना ही time period इस satellite का. Third, it should revolve in an orbit concentric and coplanar. Concentric and coplanar with the equatorial plane.
यानी दीज सैटेलाइट्स आर मूविंग इन द इक्वेटोरियल प्लेन एंड देयर सो दैट यू कैन से देयर ऑर्बिट आर कॉन्सेंट्रिंग कैन टू प्लेनर ऑर्बिट्स. नाउ हियर as its sense of rotation is same as that of earth about its axis, that means its direction is from west to east, w for west, e for east, and its orbital speed is nearly 3.1 this is kilometer per second. So these are basically the characteristic essential conditions for a satellite to be a geostationary satellite. Just we have to give a brief account. Sometime a short note has been asked on what are geostationary satellite, what are the essential conditions for geostationary satellite, so you can understand it and write these values. Now next is polar satellite. Polar satellites, kaun se satellites hote hain that revolve in polar orbit. A satellite in which revolve in polar orbit that are known as polar satellite. और इसकी ऑर्बिट को हम नाम देते हैं, another name is sun synchronized. Sun synchronous कह सकते हैं, sun synchronous orbit. So basically you can say here that its orbit is perpendicular to equatorial orbit. यानी ये होती है geostationary satellites की geosynchronous ऑर्बिट, और इसके जो परपेंडिकुलर ये वाली जो ऑर्बिट है वो होती है पोलर ऑर्बिट. नाउ दीज सैटेलाइट्स हैविंग रेंज, यू कैन से द हाइट ऑफ दीज सैटेलाइट, दिस इज अप्रॉक्सीमेटली 500 टू 800 किलोमीटर फ्रॉम द अर्थ सरफेस, एंड टाइम पीरियड ऑफ रेवोल्यूशन ऑफ दिस पोलर सैटेलाइट इज अप्रॉक्सीमेटली 100 मिनट. And this polar satellite crosses any location on Earth many a times. यानी ऐसा नहीं है कि एक ही बार में हम व्यू ले सकते हैं पोलर सेटेलाइट की हेल्प से एक पार्ट को, यानी अगर अर्थ यहाँ पर है तो अर्थ के अराउंड एक पॉइंट को दो कई राउंड ये लगा सकते हैं. Now this polar satellites, these are not used for communication purpose, but these are used for remote sensing. So that's why these are known as remote sensing satellites, another name for it. And these are used for getting information about images of cloud, like atmospheric data, ozone layer in the atmosphere, and to detect ozone hole that was over Antarctica. So just the brief description of polar satellite we have done, that what is a satellite, their orbit is sun synchronized and every day they cross the equator at the same time. So just a brief idea I have given about this geosynchronous and polar satellites. Now after this, let me take another next important topic, escape velocity. देखिए escape velocity, that is we have to understand that escape velocity is defined and expressed for you can say a planet. इसको समझने के लिए सबसे पहले अगर हम ये समझते हैं कि मान लो एक बॉडी को हम वर्टिकली अपवर्ड, मान लो अर्थ के सरफेस से हम बॉडी को अपवर्ड थ्रो करते हैं, तो क्या होता है कुछ टाइम के बाद ये वापस आ जाता है. फर्दर अगर हम इसकी स्पीड को बढ़ाते हैं तो अल्टीमेटली इट विल कम बैक. फिर हमने कहा कि अगर हमने उसकी स्पीड को इतना ज़्यादा बढ़ा दिया एंड इट विल क्रॉस द ग्रेविटेशनल पुल ऑफ अर्थ एंड इट विल नेवर एस्केप बैक, यानी वो अर्थ के एटमॉस्फेयर पुल को क्रॉस करके बाहर चली गई और उसके बाद ही वापस नहीं आ सकती. सो दैट वेलोसिटी विद विच अ बॉडी इज प्रोजेक्टेड वर्टिकली अपवर्ड सो दैट इट विल क्रॉसेज द ग्रेविटेशनल पुल ऑफ अर्थ एंड इट विल नेवर रिटर्न बैक, दिस इज द कॉन्सेप्ट ऑफ एस्केप वेलोसिटी. यानी इसको समझने के लिए ध्यान रखो कि कोई बॉडी आपने थ्रो की है वो अर्थ के ग्रेविटेशनल पुल को क्रॉस करके कहीं बाहर चली गई, दिस इज एस्केप वेलोसिटी. सो हाउ कैन वी डिफाइन इट? सो एस्केप वेलोसिटी ऑफ अर्थ, बेसिकली ये ऑब्जेक्ट की नहीं होती है, प्लैनेट की होती है. सो एस्केप वेलोसिटी ऑफ एनी प्लैनेट और फॉर अर्थ इट इज डिफाइंड एज द मिनिमम स्पीड
with which a body has to be projected vertically upward from Earth's surface. So that it just crosses the gravitational field of Earth. ये important condition है कि वो Earth के gravitational field को cross कर जाए and it will never returns on its own. So this is the concept of escape velocity. तो अब देखिए इस डेफिनेशन को एक्सप्लेन हमने किया है. नाउ वी हैव टू फाइंड द मैथमेटिकल एक्सप्रेशन फॉर एस्केप वेलोसिटी. फाइंड द एक्सप्रेशन फॉर एस्केप वेलोसिटी. लेट अस कंसीडर अर्थ टू बी परफेक्ट स्फीयर ऑफ सेंटर ओ, रेडियस आर एंड मास एम. लेट अ बॉडी ऑफ मास एम इज टू बी प्रोजेक्टेड फ्रॉम एनी पॉइंट ए on the surface of Earth. So let me join this point OA and produce it further. अब हमें करना क्या है कि बॉडी को हमने A पॉइंट से प्रोजेक्ट किया. लेट मी कंसीडर टू पॉइंट्स P एंड Q एट अ डिस्टेंस X फ्रॉम द सेंटर ऑफ अर्थ एंड PQ आर सेपरेटेड बाय अ डिस्टेंस ऑफ dx. सबसे पहले हम क्या कह रहे हैं कि लेट बी कंसीडरिंग, वी आर कंसीडरिंग ए पॉइंट पी एंड लेट द बॉडी हैज टू बी मूव फ्रॉम ए टू पी एंड देन स्मॉल डिस्टेंस से मूव किया पी टू क्यू. तो अगर हम ये कहें कि इफ वी हैव टू टेक द बॉडी अप टू पॉइंट पी, सो ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ऑन द बॉडी, यानी जो बॉडी ए पी पॉइंट पर सिचुएटेड है वहां ग्रेविटेशनल फोर्स क्या होगा, दिस विल बी जी एम एम अपॉन x square. Now, so basically what we are doing, that this force has to be applied to move it in the outward direction. Yani body ko is point par, yani agar p point par hai to itna gravitational force lag raha hai, to agar bahar leke jana hai to itna work done, is force ke against work done karna padega, yani itna minimum force to apply karna padega. So here work done इन टेकिंग द बॉडी अगेंस्ट ग्रेविटेशनल पुल. मान लो अगर हम ये कहते हैं बॉडी को हमें पी पॉइंट से क्यू पॉइंट पर लेके जाना है, यानी थ्रू स्मॉल डिस्टेंस डी एक्स. सो स्मॉल वर्क डन इन टेकिंग द बॉडी फ्रॉम पी टू क्यू कितना हो जाएगा, एफ इन टू डी एक्स. तो अब एफ की वैल्यू पुट कीजिए, जी एम एम अपॉन एक्स स्क्वायर इन टू डी एक्स. सी we are considering the body is taken from point P to point Q, so small work done is given by force multiplied by distance. अब actually body को हमें कहाँ ले जाना है, अर्थ के gravitational pull से बाहर लेके जाना है. So in that particular case work has to be done against this gravitational force of attraction, so that total work done can be obtained by integrating this small work done. अब इसकी लिमिट्स ऑफ इंटीग्रेशन क्या होगी, यानी अगर कोई बॉडी सरफेस पे है, मिनिमम डिस्टेंस सरफेस पे ही हम लेके जाएंगे, एयर में कहीं पर भी हो सकती है, लेकिन अगर हम फर्स्ट पोजीशन देखें इट शुड बी एट पॉइंट ए. सो इफ इट इज टेकन फ्रॉम सरफेस टू सम इनफाइनाइट डिस्टेंस, इनफाइनाइट डिस्टेंस क्यों लिया, क्योंकि इनफाइनाइट डिस्टेंस पे हम कह रहे हैं कि वो ग्रेविटेशनल पुल को क्रॉस कर जाए. सो दैट कैन बी डन बाय इंटीग्रेटिंग इट विद इन द लिमिट्स. सो ये हो जाएगा. So now, here, let me integrate. अब x की पावर ये डिनोमिनेटर में है तो न्यूमरेटर में आके क्या हो जाएगा, माइनस टू. इंटीग्रेशन साइन साथ में है, r टू इन्फिनिटी. Now, जी एम एम. अब x की पावर माइनस टू को हम लिख सकते हैं माइनस टू प्लस वन डिवाइड बाई माइनस वन. ये इंटीग्रेशन का ही स्टेप है. तो देखिए यहाँ से जी एम एम माइनस हेयर इट विल बी वन बाय एक्स आर इन्फिनिटी. दिस इज माइनस जी एम एम वन बाय इन्फिनिटी माइनस वन बाय आर
तो हो गया जी एम एम अपॉन आर. तो दिस इज द एक्सप्रेशन फॉर टोटल वर्क डन इन मूविंग अ बॉडी अगेंस्ट ग्रेविटेशनल फोर्स. अब देखिए सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट, हम क्या कर रहे हैं, एक बॉडी को अर्थ के सरफेस से कहीं बाहर लेके जा रहे हैं. तो जब बॉडी को हम मूव करा रहे हैं तो कुछ उसकी एनर्जी होगी, यानी वो मोशन में आएगी. तो दैट बॉडी विल एक्वायर काइनेटिक एनर्जी. तो वो काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, हाफ एम वी ई स्क्वेयर, वेयर वी ई क्या लेंगे, दिस इज टेकन एज एस्केप वेलोसिटी ऑफ द अर्थ, जिस भी प्लैनेट की हम बात कर रहे हैं. सो काइनेटिक एनर्जी गेन्ड बाय द बॉडी, इट इज प्रोवाइडेड बाय द वर्क डन. बॉडी को हम एस्केप करा रहे हैं, यानी अर्थ के सरफेस से इनफाइनाइट डिस्टेंस पे लगाने में जितना वर्क डन हुआ, दैट इज प्रोवाइडिंग मोशन, दैट इज प्रोवाइडिंग काइनेटिक एनर्जी. तभी हम इन दोनों एक्सप्रेशन को इक्वेट कर देते हैं. नाउ कैंसलिंग दिस कॉमन फैक्टर, वी ई स्क्वेयर विल बी 2gm अपॉन आर. तो एस्केप वेलोसिटी क्या हो जाएगी, अंडर रूट ऑफ 2gm अपॉन आर. राइट, सो ये जो एक्सप्रेशन है, अगर आप इसको ध्यान से ऑब्जर्व कीजिए, ऑर्बिटल वेलोसिटी का एक्सप्रेशन क्या था, अंडर रूट ऑफ gm अपॉन आर. एस्केप वेलोसिटी में क्या आ रहा है, अंडर रूट ऑफ 2, यानी अंडर रूट 2 टाइम्स ऑर्बिटल वेलोसिटी है. सो यहाँ ये ध्यान रखना, देयर आर टू टॉपिक, सेपरेट टॉपिक. ऑर्बिटल वेलोसिटी एक ऐसी वेलोसिटी है जिससे अगर हम बॉडी को प्रोजेक्ट करते हैं तो वो सैटेलाइट फॉर्म में ऑर्बिट में मूव करती है. लेकिन अगर एस्केप वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट समझे तो वो वेलोसिटी ऑर्बिटल वेलोसिटी से ज़्यादा है. क्यों, क्योंकि अगर हम बॉडी को इतनी ज़्यादा वेलोसिटी दे दें कि वो ग्रेविटेशनल पुल से बाहर चला जाए, तब वो आ जाती है एस्केप वेलोसिटी. सो बी केयरफुल व्हाइल अंडरस्टैंडिंग दीज टू टर्म्स सेपरेटली. So now, if we consider that, if we suppose express it in terms of small g, तो second form अगर हम लेना चाहें तो ये हो जाएगा g equal to gm upon r square. तो gm क्या हो गया, जी आर स्क्वेयर, जैसे हमने ऑर्बिटल वेलोसिटी में किया था. अब अगर हम इसमें पुट करें 2gr square upon r, ये हो जाएगा अंडर रूट ऑफ 2gr. तो एस्केप वेलोसिटी क्या हो गई, अंडर रूट ऑफ 2gr. अब रेडियस g की वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे तो एस्केप वेलोसिटी ऑफ अर्थ कम्स आउट टू बी 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड. देखिए एस्केप वेलोसिटी की वैल्यू भी फिक्स्ड होती है, इट इज ओनली फॉर द प्लैनेट, नॉट फॉर द ऑब्जेक्ट. कितनी भी हेवी ऑब्जेक्ट हो, कितना भी स्मॉल ऑब्जेक्ट हो, सबके लिए एस्केप वेलोसिटी प्लैनेट के ऊपर डिपेंड करती है, ना कि मास ऑफ द ऑब्जेक्ट. सो इट इज इंडिपेंडेंट ऑफ मास ऑफ ऑब्जेक्ट, यू कैन ऑब्जर्व फ्रॉम दिस एक्सप्रेशन ऑल्सो. सो नाउ लेट मी रिकैप्चुलेट दैट एस्केप वेलोसिटी के लिए मेन पॉइंट जो आपको ध्यान देना है. सो सबसे पहले हम कहेंगे कि लेट द बॉडी इज प्रोजेक्टेड टेकन टू पॉइंट पी. इनिशियली वो पी पॉइंट पर है जिसका डिस्टेंस सेंटर से एक्स है. तो पी पॉइंट पे ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या है, दिस वन. अब अगर हम कहें बॉडी को हम पी से क्यू पॉइंट पर लेके जाते हैं तो स्मॉल वर्क डन होगा. क्यों, क्योंकि हम बहुत स्मॉल डिस्टेंस से डिस्प्लेस कर रहे हैं. तो स्मॉल वर्क डन इज एफ इन टू टी एक्स. नाउ टोटल वर्क डन क्या होगा, कि हम अगर कहें बॉडी को हम अर्थ के सर्फेस से, अर्थ के ग्रेविटेशनल पुल से बिल्कुल बाहर ले जाएं, तो यहाँ कैसे ऑब्टेन करेंगे. टोटल वर्क डन इज ऑब्टेन्ड बाय इंटीग्रेटिंग स्मॉल वर्क डन विद इन एक्सट्रीम लिमिट्स. एक्सट्रीम यानी सरफेस ऑफ अर्थ का डिस्टेंस सेंटर से हो गया आर, और इनफाइनाइट डिस्टेंस. अब इसे सॉल्व करने के बाद हमारे पास जो एक्सप्रेशन आता है जी एम एम अपॉन, ये वर्क डन उस ऑब्जेक्ट को जो कि हम बॉडी को प्रोजेक्ट कर रहे हैं उसको एक मोशन प्रोवाइड कर रहा है, दैट मीन्स काइनेटिक एनर्जी प्रोवाइड कर रहे हैं. सो नाउ दिस वर्क डन इज, यू कैन से दिस काइनेटिक एनर्जी इज एट द कॉस्ट ऑफ वर्क डन इन मूविंग द बॉडी. सो बाय कंपेयरिंग दीज टू एक्सप्रेशंस वी आर गेटिंग द एक्सप्रेशन ऑफ एस्केप वेलोसिटी. सो यू कैन लर्न दिस एक्सप्रेशन, यू कैन ऑल्सो लर्न दिस एक्सप्रेशन. दीज आर द टू एक्सप्रेशंस फॉर एस्केप वेलोसिटी. नाउ अनदर वेरी इंपॉर्टेंट सेपरेट केस आई एम टेकिंग. देखिए अगर हम किसी बॉडी को हम प्रोजेक्ट करते हैं और वो क्या होता है, वो बॉडी वापस आ जाती है अर्थ की सरफेस में, हम उसको इतनी ज़्यादा स्पीड देते हैं ताकि वो अर्थ का ग्रेविटेशनल पुल को क्रॉस कर जाए. लेकिन अगर हम देख रहे हैं कि अर्थ के ऊपर अगर कोई बॉडी इसकी ऑर्बिट में मूव कर रही है तो वो ऑर्बिटल वेलोसिटी में, ऑर्बिटल स्पीड से मूव कर रहे हैं, यानी एस्केप वेलोसिटी इज ग्रेटर देन ऑर्बिटल वेलोसिटी.
क्योंकि अगर इससे कम है तो हो सकता है वो किसी ऑर्बिट में मूव करे सैटेलाइट की तरह से. सो नाउ हियर वी विल टेक वन अनदर स्पेशल केस. सपोज इफ अ बॉडी इज प्रोजेक्टेड विद अ वेलोसिटी विच इज ग्रेटर देन एस्केप वेलोसिटी. हमने देखा कि अगर किसी बॉडी को हम एस्केप वेलोसिटी से कम पे थ्रो करते हैं तो हो सकता है वो सैटेलाइट की तरह उस किसी ऑर्बिट में मूव करे, या उससे भी कम होगा तो वो वापस आ जाएगा. लेकिन अगर वेलोसिटी ऑफ एनी प्रोजेक्टेड बॉडी इज ग्रेटर देन एस्केप वेलोसिटी देन व्हाट विल हैपन. द बॉडी विल एस्केप फ्रॉम द ग्रेविटेशनल पुल एंड व्हाट विल हैपन दैट इट विल गो इन सम स्पेस इंटरस्टेलर स्पेस एंड लेट इट विल बी मूविंग विद दिस वेलोसिटी इन द स्पेस. दिस इज एन इम्पॉर्टेंट केस. कई बार ये अलग से क्वेश्चन टू मार्क में आ जाता है तो इसकी स्टेटमेंट फॉर्म अलग अलग हो सकती है. ध्यान से समझिए. इफ स्पीड ऑफ अ प्रोजेक्शन ऑफ अ बॉडी इज ग्रेटर देन एस्केप वेलोसिटी ऑफ दैट प्लैनेट देन व्हाट विल हैपन देन दिस बॉडी विल मूव इन टू द स्पेस एंड लेट इट विल अटेन अ स्पीड वी डैश इन द स्पेस. सो नाउ इफ वी वॉन्ट टू फाइंड द एक्सप्रेशन फॉर दिस velocity in the interstellar space of that body, how can we do it? We can solve it, we can understand it by law of conservation of energy. अब देखिए अगर कोई body earth के surface पे है तो वहां कौन कौन सी energy? Total energy है, kinetic energy, क्योंकि हमने v speed से project किया है तो v speed रहेगा, plus potential energy. पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है? माइनस जी एम एम अपॉन आर. बॉडी को हमने अर्थ के सरफेस से प्रोजेक्ट किया है तो इसका डिस्टेंस सेंटर से आर, तो पोटेंशियल एनर्जी हो गई माइनस जी एम एम अपॉन आर. अब बॉडी स्टेलर इंटरस्टेलर स्पेस में यही नहीं क्रॉस करके कहीं स्पेस में मूव कर रही है तो वहां उसकी जो काइनेटिक एनर्जी हो गई हाफ एम वी डैश स्क्वेयर. वी डैश इज द स्पीड. व्हाट अबाउट पोटेंशियल एनर्जी? अब देखिए पोटेंशियल एनर्जी है माइनस जी एम एम अपॉन आर. अब स्पेस में कहीं जाके आर की वैल्यू बहुत ज़्यादा हो गई. जब ये वैल्यू बहुत ज़्यादा हो गई, इनफाइनाइट लार्ज हो गई, तो ये फैक्टर ऑलमोस्ट क्या हो जाएगा? जीरो. सो इट मीन्स पोटेंशियल एनर्जी इन इंटर स्पेस स्टेलर स्पेस दैट विल बी जीरो. व्हाई? बिकॉज डिस्टेंस इज वेरी लार्ज. सो व्हेन आर इज इन्फिनिटी दिस टर्म विल बिकम जीरो. सो नाउ व्हाट शुड बी द नेक्स्ट स्टेप? अब हम क्या करते हैं, ये जो माइनस जी एम एम अपॉन आर है लेट वी एक्सप्रेस इट इन टर्म्स ऑफ एस्केप वेलोसिटी. देखिए एस्केप वेलोसिटी का एक्सप्रेशन हमने किया है 2gm अपॉन आर अंडर द रूट. अब अगर हम इसका स्क्वायर ले लें तो क्या होगा? 2gm अपॉन आर. अब यहाँ देखिए gm अपॉन आर की वैल्यू हम इससे निकाल सकते हैं तो gm अपॉन आर यहाँ से क्या होगा? वी ई स्क्वेयर बाय 2. अब इस वैल्यू को हम क्या पुट करेंगे? लेट वी पुट इट इन एक्सप्रेशन 1. 1 नेम कर सकते हैं, एनी इक्वेशन यू कैन गिव इट टू. नाउ सब्स्टिट्यूट दिस वैल्यू जी एम अपॉन आर इन इक्वेशन 1. ऑन सब्स्टिट्यूटिंग द वैल्यू इट इज हाफ एम वी स्क्वेयर माइनस एम वी ई स्क्वेयर बाय 2 इक्वल टू हाफ एम वी डैश स्क्वेयर बाय 2 तो हमने ले लिया. यहाँ से आ जाएगा हाफ एम कॉमन लेंगे तो क्या हो जाएगा? कैंसिल हो जाएगा दोनों साइड से. इट इज़ वी स्क्वेयर माइनस वी स्क्वेयर इक्वल टू वी डैश स्क्वेयर एम बाय 2. ये एम बाय 2 कैंसिल तो वी डैश कितना हो गया? अंडर रूट ऑफ वी स्क्वेयर माइनस वी स्क्वेयर. सो फ्रॉम दिस एक्सप्रेशन व्हाट इन्फॉर्मेशन वी गेट कि अगर कोई बॉडी किसी स्पीड से मूव करे, अगर हम प्रोजेक्ट करें किसी बॉडी को एस्केप वेलोसिटी से ज़्यादा से, तब वो स्पेस में जाके किसी स्पीड से मूव करेगा. एंड यू हैव टू लर्न दिस एक्सप्रेशन. अगर आपको एक्सप्रेशन लर्न नहीं होता तो आप ध्यान रखिए आपको कैसे सॉल्व करना है इस कॉन्सेप्ट को? बाय लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, जिसमें टोटल एनर्जी इज द सम ऑफ काइनेटिक एंड पोटेंशियल एनर्जी. काइनेटिक एनर्जी ऑफ द बॉडी क्या है? यहाँ पर हमने लिया है दिस इज हाफ एम वी स्क्वेयर. और पोटेंशियल एनर्जी क्या है? क्योंकि बॉडी को हम सरफेस से प्रोजेक्ट कर रहे हैं तो इस पॉइंट पे बॉडी की वेलोसिटी वी, तो काइनेटिक एनर्जी. एंड पोटेंशियल एनर्जी इज माइनस जी एम एम अपॉन आर एंड दिस इज इक्वल टू एनर्जी इन द यू कैन से काइनेटिक एनर्जी दैट इज गेन्ड बाय द बॉडी. दैट मीन्स द स्पीड विद विच इट इज मूविंग, तो उसके कोरस्पॉन्डिंग ये कुछ एनर्जी भी गेन करेगा. वो सिर्फ कौन सी होगी? काइनेटिक एनर्जी. So in solving it, we are getting the expression that comes out to be this one.
So now let me take one numerical. This is NCERT exercise numerical. Escape velocity of projectile on earth surface is 11.2 kilometer per second. VE given hai 11.2 kilometer per second. And if a body is projected out with thrice of this speed, यानी कि अगर हम किसी body को project कर रहे हैं thrice of escape velocity, find the speed of the body far away from the earth. यानी हमें क्या निकालना है? V dash. तो अब यहाँ पर V dash क्या हो जाएगा? Under root of V square minus V e square. तो ये हो जाएगा V की value put की हो गया 9 V e square minus V e square. हो जाएगा अंडर रूट ऑफ 8 वी ई, स्क्वायर रूट से बाहर लिया, दिस इज 2 अंडर रूट 2 वी ई. नाउ सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ऑफ एस्केप वेलोसिटी एज 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड. अब इसकी वैल्यू आप सब्स्टिट्यूट कीजिए, दिस इज 2, दिस इज 1.414 इंटू 11.2. अब सॉल्व कीजिए, इट विल कम आउट टू बी 31.68 किलोमीटर पर सेकेंड. सिंपली कैलकुलेशन पार्ट इज देयर. ग्रेविटेशन में फॉर्मूलाज आप देखेंगे बहुत लिमिटेड हैं. मैक्सिमम टॉपिक मैंने कवर कर दिए हैं थ्रेटिकल पार्ट, बट न्यूमेरिकल्स वी हैव टू कवर. लेकिन इनमें थोड़ा सा कैलकुलेशन पार्ट आपका लंबा हो जाता है. सो नाउ दैट्स ऑल फॉर टुडे. टुडे वी हैव डन वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर, दैट इज एस्केप वेलोसिटी. सो गिव इट अ राइटिंग प्रैक्टिस, डू द एक्सप्रेशन फॉर इट, क्योंकि डेरिवेशन भी आ जाता है इसका, इक्वली इंपॉर्टेंट है एज वेल एज न्यूमेरिकल्स. So do the questions carefully. Thank you. Have a nice day.